हेलो दोस्तों, नमस्ते, प्रणाम। हमारे शॉर्ट वीडियो में आप सभी को स्वागत है। तो आज देखिए दोस्तों, जहां हम रहते हैं यहाँ पे कितना तेज़ बारिश हो रहा है और पूरा बारिश के वजह से पूरा भीग गया हुआ देख सकते हैं। और हमारे शॉर्ट वीडियो में बने रहिए और आगे तक भी दिखला। देखिए दोस्तों, कितना तेज़ बारिश हो रहा है। पूरा बारिश की वजह से मौसम में कितना